अलविदा और आखरी अमरीगो कहानी वैल्यूवरिटी शारि आज अमरीका में हमारे क्याम का आखिरी दिन था वो मुल्क जहाँ अमूमी तौर पर यह बात तस्लीम की जाती है कि अमरीका का नाम अतालवी एक्सप्लोर अमरीगो वी से माखूज है कोलम्बस तो अपनी मौत तक इस बात से बेखबर रहा की वो एक नया ब्र आज़म दरिया कर चुका है अमरीगो वो पहला महमजू था जिसने स्पेन और पुर्तगाल की जानब से इन नए बर आज़मो को दरियाफ्त किया और इनसे बाकायदा तजारती कायम किए आज के दिन फिजा में रुख्सत होने की हल्की सी उदासी शामिल थी अमरीका में हमारा ये मुख्तसर सायाम यासमी नापा और उनकी तमाम फैमिली और खुशतामन साहबा डॉक्टर शमीम की मुसलसल मेहरबानियों की वजह से यादगार बन चुका था अब ये खुशगवार यादें जिंदगी भर हमारे साथ रहना थी इस अलविदाई दिन हमने अपने मेज़बानों के लिए शुक्रिया का खसूस एहतमाम किया था उन्हें मारूफ रेस्तुरान आई हॉप में मजेदार ब्रंच की दावत देकर रेस्तुरान में दाखिल हुए तो किस्म कस्म के खानों की खुशबू और चहल पहल ने हमारा इस्तेबाल किया ये रेस्टोरेंट अपने मुनफरद अंदाज में तैयार किए हुए ऑमलेटों की वजह से अमरीका भर में शोहरत रखता है सबने मनपसंद ऑर्डर दिया खाने के दौरान खानदान के अफरात के दरमियान होने वाली खुशगवार ने इस अलविदाई ब्रंच को यादगार बना दिया मुझे अमरीकी तारीख के एक रोशन लम्हे का ख्याल आया 16 जुलाई उन्नीस में नासा के मिशन अपोलो 11 की मून लैंडिंग दुनिया की तारीख में एक नाकबले फरामोश वाकआ है उस लम्हे खिलाबाज नील आमस्ट्रॉ और बज एल्ड्र चांद पर कदम रखने वाले पहले इंसान बन गए थे आर्म स्ट्रोंग के कहे गए ये अल्फाज एक इंसान के लिए छोटा सा कदम लेकिन बनी नौ इंसान के लिए एक बड़ी छलांग, पूरी इंसानियत की इज्तवाही याद में हमेशा के लिए नक्श हो चुके हैं इस शानदार कामयाबी ने अमरीकी जहानत अज्म और तलाश के जज्बे को सारी दुनिया के सामने जाहिर कर दिया था ये लम्हा साइंसी तरक्की के लिए इस कौम के अज्म और बज़ाहिर नामुमकिन को हासिल करने की सलाहियत का मुबोलता सबूत है आज हम सकाफतों के इम्तजाज से भरपूर इस मुल्क से रुख्सत हो रहे थे हमने वापसी के लिए अपने बैग पहले ही तैयार किए हुए थे अलविदाई रुखत के जज्बाती लम्हा से गुजर कर हम एयरपोर्ट की जानब रवाना हुए मुक्रा वक्त पर चलने वाली हमारी फ्लाइट ने हमें न्यूयॉर्क के जॉनिफ कैनेडी के हवाई अड्डे पर पहुँचा दिया यहाँ हमें तीन घंटे क्याम के बाद लंदन जाने वाली प्रवास पर सवार होना था इस मुख्तसर वक्फे में भी खुशी के कुछ लम्हों का साथ मिला की भांजी निमरा अपने दो बहुत प्यारे बच्चों समेत हमसे मिलने एयरपोर्ट पहुंची निमरा न्यूयॉर्क के एक अस्पताल में कार्डियोलॉजी की चीफ रेजिडेंट है वो इतने मुख्तसर वक्त में भी किसी रेस्टोरेंट से सीख कबाब रोल लेकर हमसे मिलने आई थी निमरा के खलूस और इस मुख्तसर सी मुलाकात ने दिल मुख लिया वापसी की परवाज में सवार हुए तो अमरीका में क्याम के दौरान पेश आने वाले वाकियात और तारीख किसी एडवेंचर फिल्म की झलकियों की तरह जहन से होकर गुजरने लगी बेरिंग स्ट्रेट अबूर करके आने वाले इब्तदाई मतलाशियों से लेकर अमरीकी सियासी और सनती इनकलाब तक खाना जंगी और इंसानी हक़ की तहरीक के जरिए अमरीकी सकाफ़त के मौजूदा इरत तक इस मुख्तसर से सफर में बहुत कुछ देखने और सीखने का मौका मिला था और रिश्तेदारों और दोस्तों की मोहब्बत और रफ़ाक़त भी मैंने नींद के इंतजार में आंखें बंद कर ली जहाज अपनी मखसूस रफ्तार से लंदन की जानब रवा दवा था वेल्यूनिवर्सिटी अली